1950 में एक गुप्त सैन्य लिसनिंग पोस्ट ने एक ऐसी ध्वनि फ्रीक्वेंसी पकड़ी जो जीव विज्ञान के हर नियम के अनुसार अस्तित्व में होनी ही नहीं चाहिए थी। यह न तो कोई व्हेल थी, न ही कोई भूकंप, और निश्चित रूप से यह कोई मशीन भी नहीं थी। इस रिकॉर्डिंग को डेको ऑफ द एबिस के नाम से जाना जाता है। इसमें एक लयबद्ध धात्विक धड़कन सुनाई देती है, जिसके बाद एक ऐसी आवाज आती है जो एक साथ 5 सप्तकों को पार कर जाती है। एक ऐसी चीज जो मानव वोकल कॉर्ड शारीरिक रूप से करने में असमर्थ है। जब नासा के इंजीनियरों ने हाल ही में एआई के जरिए इन मूल टेप्स को रिस्टोर किया, तो उन्हें कुछ और भी भयानक मिला। उस ध्वनि में उन तारा प्रणालियों के डेटा कोऑर्डिनेट्स छिपे थे, जिन्हें 1950 के दशक में मैप तक नहीं किया गया था। सेना ने तुरंत पूरी रिकॉर्डिंग को क्लासिफाइड कर दिया, यह दावा करते हुए कि यह केवल वायुमंडलीय हस्तक्षेप था। लेकिन जिन वैज्ञानिकों ने इसे सुना था, वे मरते दम तक यही मानते रहे कि यह पृथ्वी की गहराई से भेजा गया एक जानबूझकर किया गया प्रसारण था। यह मदद की पुकार नहीं थी, यह किसी एक्टिवेशन कोड जैसा लग रहा था। अगर आप जमीन के मीलों नीचे से कोई आवाज आती हुई सुने, तो क्या आप उसे सुनेंगे या भागना शुरू कर देंगे? अगर आप असल ऑडियो सुनना चाहते हैं तो कमेंट्स में सिग्नल टाइप करें और ऐसे ही प्रतिबंधित इतिहास के रहस्यों के लिए फॉलो करें।